2017 का टाइम था जब अचानक से ये खिलौना हर जगह दिख रहा था, मगर क्यों आजकल ये कहीं दिखाई नहीं देता। गाइस शुरू में लोग इससे इतना ऑब्सेस थे कि स्कूलों में फिजिट स्पिनर बैन होने लग गए। और कहने के लिए फिजिट स्पिनर एंजाइटी और ADHD जैसी प्रॉब्लम्स के लिए था, मगर इसका कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं था। मगर एक्चुअल रीजन इसे गायब होने का कुछ और है, और वो है कि लोग बोर हो गए। क्योंकि कब तक और कितने दिनों तक घुमाते रहेंगे, कभी ना कभी तो बोर हो ही जाएंगे। इसीलिए जितनी तेजी से फिजिट स्पिनर सबके घरों में आया था, उतनी ही तेजी से वो आज किसी कोने के ड्रॉअर में पड़ा होगा।